بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه سراجا منيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وقد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحد وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الله تعالى في موضع آخر ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاء سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد وقال الله تعالى في موضع آخر قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون محترم حضرات و خواتین خطبہ مسموع کے بعد سورہ زمر کی ایک آیت آپ لوگوں کے روبرو تلاوت کی گئی اس آیت میں اللہ رب العالمین ایک سوالیہ انداز میں سوال کر رہا ہے کیا اہل علم علم رکھنے والے اور بعلم جاہل کیا یہ دونوں برابر ہو سکتے ہیں ہم سب جانتے ہیں اہل علم کا مقام ہے مرتبہ ہے اسی لئے اللہ رب العالمین نے سورہ مجادلہ میں فرمایا یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات اللہ رب العالمین نے ان لوگوں کے درجات کو بلند کیا جو تم میں ایمان لائے اور وہ لوگ جو علم رکھتے ہیں اللہ نے ان کے مقام کو بڑھایا مرتبے کو بڑھایا اسی لئے اگر آپ قرآن مجید کی تلاوت کریں گے اللہ رب العالمین کہتا ہے کہ اللہ سے حقیقی معنوں میں ڈرنے والے گھبرانے والے اللہ سے حقیقی معنوں میں جو لوگ خوف کھاتے ہیں وہ علم والے ہوتے ہیں اللہ رب العالمین فرماتا ہے سورہ فاطر میں انما یخشى اللہ من عباده العلماء کہ حقیقی معنوں میں اللہ سے ڈرنے والے علماء ہوتے ہیں علم والے ہوتے ہیں اسی لئے عربی زبان میں کہا جاتا ہے من کان باللہ عارف کان به اخفف جو اللہ کو جس قدر جانے گا وہ اس قدر اللہ سے خوف کھائے گا گھبرائے گا ڈرے گا محترم حضرات علم اسلام میں اس کی بڑی اہمیت بتائی گئی ہے اگر آپ اس کی اہمیت کا اندازہ کرنا چاہتے ہیں تو آپ دیکھئے جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جو سب سے پہلی وحی نازل ہوئی وہ علم کے متعلق تھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جو آیتیں نازل ہوئی اقرأ باسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو سب سے پہلی تعلیم اللہ رب العالمین نے وحی کے ذریعے دیا وہ علم تھا اللہ نے کہا پڑھیے اس رب کے نام سے جس نے آپ کو پیدا کیا
अगर आप देखेंगे इल्म की अहमियत पर, इंसान को जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने रिफ़अतें दिया, फ़ौकियत दिया, उसकी वजह क्या थी? अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मलाइका पर फ़ौकियत दी इंसान को, आदम अलैहिस्सलाम को, उसकी वजह यही थी कि इंसान इल्म में कामयाब हुआ। आदम अलैहिस्सलाम को नाम सिखाए गए, वअल्लमा आदम अलअस्मा कुल्लहा सुम्मा अरदहुम अलल मलाइका। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आदम अलैहिस्सलाम को कुछ नाम सिखाए, वही नाम अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरिश्तों को सिखाया। जब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आदम अलैहिस्सलाम से उन नामों का तज़किरा पूछा, उस नामों का सवाल पूछा, आदम अलैहिस्सलाम ने नामों के साथ उसके औसाफ भी बताए, उस वक्त फरिश्ते आजिज हो गए। इस बात को सरे तस्लीम खम कर दिए, कहा कि यकीनन इल्म के मामले में इंसान बुलंद है, सरबुलंद है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसका इजहार करते हुए कहा, तुम्हें सजदा करना चाहिए। ताजिमी सजदे का अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हुक्म दिया, जो इस उम्मत के लिए हराम है। उस वक्त तमाम फरिश्तों ने आदम अलैहिस्सलाम के सामने सजदा किए। ये बात को तस्लीम करते हुए यकीनन इंसान इल्म के मामले में हमसे भी ज्यादा फौकियत रखता है। मोहतरम हजरात, इससे बड़ी बात क्या हो सकती है? इंसान तो इंसान, अगर ये इल्म किसी जानवर के पास भी आ जाए, बेजबान मखलूक के पास भी आ जाए, तो शरीयत कहती है, इस्लाम कहता है कि उसका मुकाम बढ़ जाता है, उसकी अहमियत बढ़ जाती है। आप जानते हैं शरीयत में कुत्ते का क्या हुक्म है? कहा शरीयत ने कि जब कुत्ता किसी बर्तन में मुंह डाल दे, उसका बचा हुआ फेंक दिया जाए, इस कदर नजीज है कि उसे 7 मरतबा उस बर्तन को धोया जाए। कहा शरीयत ने कि कुत्ते को पालना नहीं चाहिए। जब कुत्ता भूखे तो ताऊस पढ़ने का हुक्म दिया गया। जहाँ फरिश्ते आते हैं वहाँ पर, जहाँ कुत्ते मौजूद होते हैं वहाँ फरिश्ते नहीं आते। ये कहा गया कि कुत्ते के मुतालिक इस हद तक शरीयत ने तालीम दी कि अगर तुम्हें कुत्ता, काला कुत्ता नजर आए तो उसे मार कर भगाओ, क्योंकि अक्सर शैतान इसी काले कुत्ते की शक्ल में आता है। इस कदर कुत्ते को नजिस कहा गया, उसके बचे हुए को फेंकने का हुक्म दिया गया। जिस बर्तन में वो मुंह डाले उस बर्तन को 7 मरतबा और 1 मरतबा मिट्टी से धोने का हुक्म दिया गया। लेकिन अगर आप कुरान मजीद की तालीम पढ़ेंगे, कुरान मजीद में एक सूरा है सूरतुल माईदा, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरत में हमने क्या हलाल है क्या हराम है इसकी बड़ी तफसीलात के साथ तालीम दी। उन अहकामात में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये हुक्म बताया, अगर कुत्ते के पास शिकार करने का फन आ जाए, इल्म आ जाए, अगर ये शिकारी कुत्ता तुम्हारे लिए कोई हलाल जानवर शिकार कर कर लाता है, तो ऐसी सूरत में तुम उसका हलाल खा सकते हो, जो कुछ उसने शिकार किया वो तुम्हारे लिए हलाल है। अल्लाहु अकबर। यहाँ कुत्ते के अहकामात बताए गए कि किस कदर नजीस है, लेकिन यही जब ये कुत्ते के पास फन आ गया, शिकार करने का इल्म आ गया, तो शरीयत ने इसके अहकाम बदल दिए, बता दिया कि इल्म आ गया, फन आ गया, चुनाचे ऐसी सूरत में उसका झूठा तुम खा सकते हो जब वो तुम्हारे लिए शिकार कर कर लाता है। मोहतरम हजरात, कुरान और हदीस का अगर हम मुताला करेंगे तो आप देखेंगे कि कुरान और हदीस में इल्म की बहुत सारी अहमियतें बताई गई, बड़ी फजीलतें बताई गई। कहा कि ये इल्म का हासिल करना हर मुसलमान पर फर्ज है, क्या मर्द, क्या औरत, क्या बच्चे, क्या बूढ़े, क्या जवान, क्या आजाद, क्या गुलाम, हर एक को इसका इल्म हासिल करना जरूरी है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तलबुल इल्मी फरीदतुन अला कुल्ली मुस्लिम, इल्म का हासिल करना हर मुसलमान पर फर्ज बताया गया। और इससे बड़ी बात क्या हो सकती है? इस इल्म को अंबिया की विरासत करार दिया। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इन्नल उलमा वरसतुल अंबिया, यकीनन उलमा अंबिया के वारिस होते हैं, और अंबिया अपनी विरासत में दीनार और दिरहम नहीं छोड़ जाते, कोई दौलत छोड़ नहीं जाते, बल्कि
इल्म छोड़ जाते हैं। यकीनन बड़े खुश नसीब है वो लोग जो इस विरासत को लूटते हैं, अंबिया से दी जाने वाली विरासत को अपने पास रखते हैं, इल्म हासिल करने की जस्तजू रखते हैं। मोहतरम हजरात, यकीनन हुसूल इल्म, दीनी इल्म, शरीयत का इल्म जो लोग इसको हासिल करते हैं वो जानते हैं कि इस रास्ते में बड़ी कुर्बानियां होती हैं, बड़ी मशक्कतें होती हैं, बड़ी तकालीफ होती हैं। लेकिन याद रखें, इन तकालीफ के बाद, इन मशक्कतों के बाद यकीनन जो बशारतें उन्हें सुनाई गई, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कई एक बशारतें सुनाई, इनमें सबसे बड़ी बशारत प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देते हैं, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो इल्म के हुसूल के लिए निकलते हैं दर हकीकत अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जन्नत की राहों में चलाता है। इससे बड़ी बात क्या हो सकती है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो लोग इल्म हासिल करते हैं उनके लिए फरिश्ते अपने फर फैला देते हैं, मछलियां समंदरों में पानी में उनके हक में दुआएं मगफिरत करते रहती हैं, सुनटियां बिलों में दुआएं करती हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो लोगों को अल्लाह रब्बुल आलमीन ये इल्म अता करता है वो इस रोए जमीन के सबसे बेहतरीन लोग हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमा, तुम में सबसे बेहतरीन लोग वो हैं जो कुरान सीखे और दूसरों को सिखाते हैं। और ये हुस्न इंतखाब ये अल्लाह की जानिब से होता है। जो लोग ये इल्म के हासिल करते हैं दर हकीकत ये अल्लाह की जानिब से ये देन है, ये नेमत है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मैं युरीदुल्लाहु बिही खैरन युफक्किहु फिद्दीन, जिसे अल्लाह रब्बुल आलमीन दीन की समझ देता है, दर हकीकत अल्लाह का इंतकाब है, जिसे अल्लाह खैर का मामला करना चाहता है, हकीकत में अल्लाह रब्बुल आलमीन उन्हें इल्म से नवाजता है। मोहतरम हजरात, शरीयत का इल्म, दीन का इल्म, यकीनन कुरान और हदीस का इल्म, यकीनन इसके बड़े फजाइल हैं। अगर आप गौर करेंगे, यकीनन वो लोग जो इल्म हासिल करते हैं, शरीयत का इल्म हासिल करते हैं, दीन का इल्म हासिल करते हैं, कुरान और हदीस का इल्म हासिल करते हैं, दुनिया में, आखिरत में, आलम बरज़ख में इनके लिए रिफातें हैं, सरबुलंदियां हैं। अगर आप गौर करो दुनिया में कैसी रिफातें हैं, अमर बिन सलमा रजी अल्लाह तआला अन्हु जलील कद्र सहाबी, वो खुद अपना वाकया बयान करते हुए कहते हैं, मेरी उम्र 6 या 7 साल की थी, मेरे कबीले में मक्के की जानिब से कुछ वफद आया करता था। जब कभी कोई मुसलमान आते तो मैं उनसे कुरान याद कर लिया करता था। इस हद तक मुझे कुरान याद हुआ कि मेरे कबीले में सबसे ज्यादा कुरान का इल्म रखने वाला मैं था। जब हमारा कबीला प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंचा, इस्लाम कबूल किए, वापस आए, मस्जिद बनाई गई, और मस्जिद बनाए जाने के बाद इमामत के जो फराइज होते हैं, उसूल बताया प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, इमामत वही करेंगे जो कुरान जिसे सबसे ज्यादा याद है। अमर बिन सलमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहते हैं, मेरी कौम ने तलाश किया कि सबसे ज्यादा कुरान किसे याद है, तो उस वक्त मेरी कौम में सबसे ज्यादा कुरान का हाफिज मैं था। मेरी उम्र सिर्फ 6 और 7 साल की थी, 6 या 7 साल की थी। अमर बिन सलमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहते हैं, पूरी कौम ने मुझे ये शर्फ दिया कि मैं उनकी इमामत किया। वो अपने हालात बताते हुए कहते हैं, फकर फाके का ये आलम था कि कपड़ा तन ढापने के लिए कपड़ा तक सही मयसर नहीं था। जब मैं सजदे में जाता तो कई चीजें जाहिर हो जाती, मेरी कौम की औरतों ने शर्म महसूस किया। वक्त का इमाम है, हमारा इमाम है, उसे कपड़े तक मयसर नहीं है। चुनाचे कौम की औरतों ने आपस में तआवुन किया, एक माल का जखीरा जमा हुआ, मेरे लिए यमन से चादर मंगाई गई। अमर बिन सलमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहते हैं, इस्लाम लाने के बाद जो सबसे बड़ी खुशी का दिन मेरे लिए जो था, जब मैं वो लिबास पहना। अल्लाह अकबर। अमर बिन सलमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कमसीन सहाबी हैं, जो रिफातें उन्हें दुनिया में नसीब हुई, ये इल्म की बदौलत है। इसीलिए
प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी बशारतें दी। अगर आप देखेंगे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक जलील कदर सहाबी अब्दुल्लाह बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु, इल्म का शौक था, जुनून था, तमसीन सहाबी थे। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत उन्हें ज्यादा नसीब ना हुई, लेकिन जितनी नसीब हुई उस कदर इल्म की जस्तजू में लगे रहते। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके शौक को देखते हुए दुआ दी, اللهم فقهه في الدين وعلمه التاويل। ऐ अल्लाह इब्ने अब्बास को, अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास को ऐ अल्लाह दीन की समझ अता कर, कुरान की तावील का, कुरान की तफसीर का इन्हें इल्म अता कर। दुआ का ये असर हुआ कि तमसीन सहाबी होने के बावजूद लोगों में मशहूर थे इमामुल मुफस्सिरीन के नाम से। उमर इब्ने खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु का दौर खिलाफत आया। हम जानते हैं उस वक्त मस्जिद से शोरा बनाई गई, कई एक सहाबा को उमर इब्ने खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु ने मस्जिद से शोरा में शामिल किया। कई किबारे सहाबा थे, उन किबारे सहाबा में उमर अब्दुल्लाह बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु को उन्होंने शामिल किया। इतराज करने वालों ने बड़े इतराज किए, लेकिन अमीरुल मोमिनीन उमर इब्ने खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, तुम सब जानते हो कि इनका इल्म क्या है, इनका मुकाम क्या है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआएं इनके साथ है। एक मर्तबा उन्होंने इन तमाम लोगों के सामने सूरह नसर की तफसीर पूछी सहाबा से, इदा जा नसरुल्लाहि वल फतह रायतन नास यदखुलून फी दीनिल्लाहि अफवाजा फसब्बिह बिहमदि रब्बिका वस्तगफिर इन्नहु काना तव्वाबा। तमाम सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन ने जाहिरी मफहूम को बताया जो बिल्कुल सही थी, बताया कि इसका माना यह है कि लोग जौक जौक आएंगे, फौज दर फौज आएंगे और इस्लाम में दाखिल होंगे। इसका शुक्र अदा करते हुए प्यारे नबी को हुक्म दिया गया, हमें हुक्म दिया गया कि अल्लाह की तस्बीह बयान करें, अल्लाह की इबादत कसरत से करें। जब अमीरुल मोमिनीन उमर इब्ने खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु ने तमाम से तफसीर सुनी, उसके बाद अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु से पूछते हैं, इसका माना क्या है, क्या मफहूम है। वो कहते हैं कि दर हकीकत ये आयतें प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बता रही है, जिस मकसद से आपको भेजा गया था वो मकसद पूरा हो चुका है, दीन मुकम्मल हो चुका है और आपके चलचलाओं का वक्त आ चुका है, चुनाचे आप अपना वक्त कसरत से अल्लाह की इबादत में लगाएं। उमर इब्ने खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु ने जब तफसीर को सुना तो यकीनन तमाम सहाबा के सामने कहते हैं, जो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दुआ उनके हक में की, यकीनन ये इसका असर है जो इमाम मुफस्सिरीन कहलाते हैं। मोहतरम हजरात, यकीनन ये इल्म दुनिया में रिफातें अता करता है, सरबुलंदियां अता करता है। एक बहुत बड़े आलिम दीन अब्दुल्लाह बिन मुबारक रहिमल्लाह को नहीं जानते इनके इल्म के ताल्लुक से, वक्त के मुहद्दिस हैं, वक्त के जाहिद हैं, वक्त के मुत्तकी हैं। आलम ये था कि जिस जगह पर जाते छा जाते, जब उन्हें एक जगह जाना मौका हुआ, लोगों का हुजूम इस कदर जमा हो गया कि लोग उन्हें देखने के लिए तरस रहे थे, एक नजर एक झलक उनकी दिख जाए, अल्लाह अकबर। उसी वक्त वक्त का बादशाह हारून रशीद भी उसी मुकाम पर था, जब उन्हें उसने हुजूम को देखा तो पूछता है, ये कौन है जिसको देखने के लिए लोग तड़प रहे हैं। बताया गया कि अब्दुल्लाह बिन मुबारक आए हुए, वक्त के आलिम दीन आए हुए हैं, जिसका आलम ये है जिन्हें देखने के लिए लोग तड़प रहे हैं। अल्लाह अकबर। उसी मजलिस में हारून रशीद की उस मजलिस में खातून है, वो कहती हैं, अल्लाह की कसम मैं ये देख रही हूँ कि वक्त का बादशाह आप नहीं वो है, आप लोगों के जिस्मों पर हुकूमत करते हैं और ये वो है जो लोगों के दिलों पर हुकूमत करते हैं। यकीनन एक आलिम दीन, सच्चा आलिम वो होता है जो लोगों के दिलों पर हुकूमत करता है। मोहतरम हजरात, दुनिया में बड़ी रिफातें बताई गई, लेकिन अगर हम आलम बरज़ख की बात करें, यानी मौत के बाद की जिंदगी, कयामत कायम होने से पहले की जो जिंदगी है उसे आलम बरज़ख कहा जाता है। यकीन मानिए अहले इल्म का वहां भी बड़ा मुकाम है, बड़ा मर्तबा है। और कर देखिए, इस्लाम की दूसरी जंग हुई जंगे अहद, यहाँ मुसलमानों को जीती हुई जंग थी, यकीनन कुछ कोताहियां हुई जिसकी वजह से मुसलमानों को बड़ा नुकसान से दो चार होना पड़ा। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ सहाबा को पहाड़ पर खड़ाया था, कहा जब तक मेरा हुक्म ना आए उतरना नहीं, लेकिन जब उन्होंने माल गनीमत को लूटते हुए देखा उतर पड़े, जिसकी वजह से बड़ा नुकसान से दो चार होना पड़ा। लेकिन इस जंग में अगर आप गौर करेंगे
करेंगे। 70 सहाबा शहीद हुए, मुसलमान थके ईमानदार थे, 70 खबरें खोदना, उन्हें तदफीन करना, दफन करना नामुमकिन था, जख्मी थे, थके ईमानदार थे। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कुछ खबरें खोदी जाए और एक एक कब्र में 2 या 3 सहाबा को दफन किया जाए, दफन किया जाए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के मुताबिक सहाबा रजी अल्लाह अन्हुम अजमईन ने कब्रें खोदी। जब कब्रें खोदी गई तो एक मसला ये आया कि सबसे पहले कब्र में किसको उतारा जाए, क्योंकि ये कब्र कयामत की पहली मंजिल है, जो यहाँ कामयाब हुआ वहाँ कामयाब हो गया। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जब ये मसला आया, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसको फौकियत दी, किसका मुकाम बताया, क्या मर्तबा बताया? प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कद्दिमु अब्दलहुम कुरआना, देखो उन शहदा में जिसे सबसे ज्यादा कुरान याद है उन्हें कब्र में सबसे पहले उतारा जाए। पता चला आलम बरजख में भी ये इल्म का मुकाम है, बड़ा मर्तबा है। अगर हम आखिरत की बात करें, यकीनन आखिरत में तो क्या दर्जे हैं, क्या बुलंदियां हैं, अब उसका अंदाजा कर नहीं सकते। हदीस पर गौर करो जो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इंसान मर जाएगा, दुनिया से इसका रिश्ता खत्म हो जाएगा, कोई चीज यहाँ से वहां पहुंचने वाली नहीं सिवाय 3 चीजों के। उनमें से प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक वो जो सदके जारिया जो दुनिया में तुम्हें अच्छे काम की आने वाली नस्लें उससे फायदा उठा रही है, वो बराबर तुम्हारे अजर सवाब में इजाफा करेगा। दूसरा प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इल्मुन, ऐसा इल्म जिससे लोग फायदा उठाते चले जा रहे हैं। हमने किसी को कुरान सिखाया, किसी को कोई हदीस सिखाई, किसी को दुआ सिखा दिया, आने वाली नस्लें उसे याद करती है, पढ़ती है, अमल करती है, मरने के बाद भी यकीन मानिए हमारा उसका अजर सवाब बराबर मिलता रहेगा। तीसरी चीज प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वलदुन सालिहुन लहू, नेक औलाद जो हमारे हक में मरने के बाद दुआएं खैर करते रहती है। तो पता चला जब हम इस रुए जमीन से चले जाएंगे, मर जाएंगे, दुनिया से हमारा सिलसिला खत्म हो जाएगा, हमारा दुनिया से रिश्ता खत्म हो जाएगा, जब हमारे नामे आमाल में जो अजर सवाब होगा, यकीनन जो नामे आमाल में इजाफा करने वाली जो चीज होगी वो हमारा इल्म होगा, जो मरने के बाद भी हमारे काम आने वाला है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, युकालु लिसाहिबिल कुरान, कल कयामत के दिन कुरान का इल्म रखने वालों से कहा जाएगा, पढ़ते जा, चलते जा, जन्नत के दर्जात हैं, जिस कदर तू पढ़ता जाएगा, चलता जाएगा, तेरा मुकाम उस कदर होगा, जहां तेरी आखिरी आयत खत्म होगी वहां तेरा मुकाम है, तेरा रुतबा है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल माहिरु बिल कुरान मा सफरतिल किरामिल बररा, कुरान का इल्म रखने वाले, अच्छी अंदाज में पढ़ने वाले यकीनन कल कयामत के दिन उन फरिश्तों के साथ होंगे जो अल्लाह और अंबिया के दरमियान सफारत का काम करते हैं। और करके देखो प्यारे नबी सल्लम ने कयामत के ताल्लुक से क्या मुकाम दिया, क्या मर्तबा दिया। मोहतरम हजरात, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत हमें ये बताती है कि यकीनन प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो सहाबा जो इल्म में बहुत इल्म रखा करते थे, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी हिम्मत अफजाई की, दुआओं से नवाजा प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। एक जलील कदर सहाबी उबै इब्ने काब रजी अल्लाह तआला अन्हु, कौन नहीं जानता इल्म के इनके ताल्लुक से। एक मर्तबा प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे सवाल पूछते हैं, बताओ कुरान मजीद की सबसे अच्छी आयत कौन सी है, सबसे अजीम आयत कौन सी है। यकीनन उबै इब्ने काब रजी अल्लाह तआला अन्हु के सामने 6600 से ज्यादा आयतें थी, उनमें से एक आयत का इंतखाब करना था। कुछ देर सोचने के बाद कहते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं समझता हूँ कि कुरान मजीद की सबसे अजीम आयत आयतुल कुर्सी है। अल्लाह अकबर, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशी का ये आलम था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके सीने पर शपराशी करते हुए मारते हैं और कहते हैं, या अबा मंदिर, कुरान मजीद का खुसूसी इल्म तुम्हें मुबारक हो। यकीनन प्यारे नबी
नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन सहाबा को देखते कि इनका इल्म बेइंतहा है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके हक में दुआएं करते, इनके लिए शबाशियां दिया करते थे। मोहतरम हजरात, यकीनन एक बंदे मोमिन जिस कदर इल्म वाला होगा उस कदर उसके कारनामे होंगे, जिस कदर वो इल्म वाला होगा उस कदर वो दीन का खादिम होगा, दीन की खिदमत गुजार होगा। और करके देखिए मुसअब बिन उमैर रजी अल्लाह तआला अन्हु के उस वाकये पर, यकीनन नबुवत का 11वां साल था, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के वालों को दावत देकर थक चुके थे, लेकिन तमाहकुहुन नताइज नहीं आए। हज का मौसम था, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाजियों को इस्लाम की दावत दे रहे थे, उनमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुजर मदीने के कुछ लोगों पर से हुआ। 6 अफराद थे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके सामने इस्लाम की दावत दी। वो लोग जानते थे कि यहूदी इस नबी के बारे में बात करते थे, तो उन लोगों ने सबसे पहले पहल कर लिया और इस्लाम कबूल कर लिया। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें कहा, अपने कौम में अपने कबीले में जाओ दाई बनकर। वो मदीना आ गए, लोगों को इस्लाम की तालीमात बताए, नतीजा ये निकला नबुवत के 12वें साल। उस वक्त नबुवत के 12वें साल 12 अफराद मदीने में आए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात करते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सारे तालीमात बताए। जब ये लोग जा रहे थे 12 अफराद, उन लोगों ने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से गुजारिश की, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप अपनी जानिब से कोई नायब हमारे पास भेजिए जो हमारे पास मुअल्लिम बनकर आए। अल्लाहु अकबर। और गर देखिए, कई एक सहाबा थे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नजरों में, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन तमाम सहाबा में मुसअब बिन उमैर रजी अल्लाह तआला अन्हु का इंतखाब किया। क्या वजह थी मुसअब बिन उमैर रजी अल्लाह तआला अन्हु का इंतखाब किया गया, अब इनका कारनामा आगे सुनेंगे। और गर देखिए, मुसअब बिन उमैर रजी अल्लाह तआला अन्हु अव्वलीन मुसलमानों में से है, साबिकीन अव्वलीन में से है। इनका इल्म के हासिल करने का यह अंदाज होता, जब कभी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरकम बिन अबी अरकम के घर में बैठकर मुसलमानों को इस्लाम की तालीम देते, बिल्कुल अव्वले सफ में बैठकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इल्म हासिल करते। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें मदीना भेजा। जब वो मदीना पहुंचे, घर घर पहुंच कर इस्लाम की दावत दे रहे हैं, एक साल भी ना गुजरा, अल्लाहु अकबर, नताइज जैसे आए, कभी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना नहीं पहुंचे, लेकिन एक साल में ये आलम हुआ कि मदीने के घर घर में इस्लाम की दावत पहुंच गई। एक साल में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर कहते हैं, नबुवत के 13वें साल का ये नतीजा हुआ कि मदीने से 70 से ज्यादा सहाबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, ये गुजारिश करते हुए कि आप मक्का छोड़िए, मदीना आए, वहां मुसलमानों की तादाद बढ़ चुकी है। मुसअब बिन उमैर रजी अल्लाह तआला अन्हु की जुस्तजू थी कि घर घर जाते इस्लाम की दावत देते और लोगों को इस्लामी अहकाम बताते, जिसके नताइज में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना पहुंचने से पहले मदीने के घर घर में इस्लाम की तालीम पहुंच चुकी थी, कई एक लोग इस्लाम कबूल कर चुके थे। मोहतरम हजरात, यकीनन आदमी जिस कदर आलिम होगा उस कदर इस रुए जमीन पर कारनामा अंजाम देगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने में पहुंचने से पहले मदीने के लोग इस्लाम की कबूलियत से शर्फ हासिल कर चुके थे। मोहतरम हजरात, यकीनन ये इल्म बहुत सारे तकादे करता है। सबसे पहला तकादा ये है कि हम इल्म के साथ साथ अमल करने वाले बन जाएं। आलिम वो है जो इल्म से पहले उसका अमल बोलता हो, उसका किरदार बोलता हो, उसके अखलाक बोलते हो, उसके अदब बोलते हो, यकीनन वो हकीकी आलिम हो नहीं सकता। यकीनन वो हकीकी आलिम हो नहीं सकता जो आदमी बेअमल हो। यकीनन इसके बड़े सख्त वईदे बताई गई। अब गौर कर देखो, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में मेराज का सफर किए, कई एक मनाजिर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जन्नत के जहन्नम के मनाजिर बताए गए। उनमें से एक मंजर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया गया कि कुछ लोग हैं जिन्हें यह आजाद दिया जा रहा है, हाथ में आग के खैंचियां हैं, वो अपने होठों को अपनी जबानों को काट रहे हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवाल पूछा, ए जिब्रील अमीन, ये कौन है जिन्हें इतना सख्त अजाब दिया जा रहा है? प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आपकी उम्मत के वो आलिम, वो खतीब, वो मुकर्ररीन जो खुद तो कहते हैं लेकिन अमल नहीं करते।
जो अमल नहीं करते, इस सख्त वईद बताई गई, जो आलिम है अमल नहीं करता, इतनी सख्त वईदें बताई गई। मोहतरम हजरात, यकीनन ये इल्म की हकीकत है कि आने वाले अयाम में ये इल्म उठाया जाएगा। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेशन गोई दी कि कुर्ब कयामत इल्म उठाया जाएगा, और हम ये हकीकत को आज देख रहे हैं कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इल्म को अल्लाह रब्बुल आलमीन कयामत से पहले उठा लेगा। सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन ने पूछा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह कैसे उठा लेगा? प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह रब्बुल आलमीन आलिमों को उठा लेगा, जो मुत्तकी हैं, परहेजगार हैं, आलिम बामल हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन खुद ब खुद उलमा को उठा लेगा, तो इल्म खत्म हो जाएगा। मामला ये होगा कि लोगों को आलिम नहीं मिलेंगे, लोग जोहला को अपना आलिम बना लेंगे, वो बगैर इल्म के ऐसे फतवे देंगे और आने वाली नस्लें तबाह होगी, खुद तबाह होंगे और दूसरों को तबाह करेंगे, खुद गुमराह होंगे दूसरों को गुमराह करेंगे। मोहतरम हजरात, ये दौर हम हकीकत में ये वो दौर देख रहे हैं जिसको प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेशन गोई दी थी। यकीनन अक्सर ऐसे उलमा जो सादिक थे, सच्चे थे, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन्हें वफात दे दी, लेकिन मामला ये हुआ कि लोग अपनी जगह बहुत सारे लोगों को आलिम समझ बैठे, जिसके नताइज ये हुए कि बगैर इल्म के वो फतवे देने लगे, वो खुद भी गुमराह हुए और दूसरों को गुमराह कर दिए। मोहतरम हजरात, यकीनन इल्म की इस्लाम में बड़ी अहमियत बताई गई है, इसका मुकाम बड़ा है, मर्तबा बड़ा है, जरूरत इस बात की है इल्म की जस्तजू में लगे। अल्लाह ने जो अब वक्त दिया उसको वक्त को गनीमत समझते हुए कसरत से इल्म के हुसूल के लिए अपना वक्त लगाएं। हम में से हर एक की शिकायत है कि आज के इस दौर में वक्त नहीं है। यकीन मानिए, अगर तड़प होगी, जस्तजू होगी, अल्लाह की मदद होगी, नुसरत होगी। जरूरत इस बात की है कि दिल में इल्म के हुसूल का जज्बा होना चाहिए। हुसूल इल्म का जिस कदर जज्बा होगा, अल्लाह राहें उस कदर खोलेगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन बशारतें दिया, जन्नत की राहें पर चलेंगे, फरिश्ते फर फैलाएंगे, मछलियां दुआएं करेंगे, चुंटियां दुआएं करेंगे, लेकिन शौक होना चाहिए, जज्बा होना चाहिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि ऐ परवरदिगारा, जिन बातों को हमने सुना है उसको अमल करने की तौफीक अता फरमा। ऐ परवरदिगारा, कुरान और हदीस का सही मानों में इल्म हासिल करने की तौफीक अता फरमा। आमीन या रब्बुल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, व सल्लल्लाहु अला नबी। الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه سراجا منيرا اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار وقد قال الله تعالى في القران المجيد والفرقان الحميد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد عباد الله رحمني ورحمكم الله ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى اعلى اولى واكبر الله يعلم ما تصنعون عظيم الصلاه